दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे टॉप 5 ऑफरोडिंग कार जो बड़े से बड़े गड्ढों, पहाड़ों, नदी नालों को चुटकियों में पार कर लेते हैं। चाहे इनके सामने कैसे भी रास्ते हो, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। नंबर 5 पे फोर्स गुरखा। इसकी कीमत लगभग 15 से 18 लाख रुपए है। इसके सामने कैसे भी रास्ते आ जाएं, उबड़ खाबड़, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। नंबर 4 पे है टोयोटा फॉर्च्यूनर। इसकी कीमत लगभग 35 से 50 लाख रुपए है। नंबर 3 पे है जीप व्रैंगलर। इसकी कीमत लगभग 60 लाख रुपए है। नंबर 2 पे है रेंज रोवर डिफेंडर। इसकी कीमत लगभग 80 लाख रुपए है। नंबर 1 का नाम जानने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। नंबर 1 पे है हम सबकी ड्रीम कार महिंद्रा थार। इसकी कीमत 18 लाख रुपए है। ये अच्छी से अच्छी कार को टक्कर दे सकती है। और आपकी फेवरेट कार कौन सी है, कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक यू।